सर, मेरी जगह कहाँ है? आप कुछ लेंगे सर? ट्रांसफर। ट्रांसफर? देखिए सर, नौकरी ज्वाइन करने के बाद मिनिमम 2 साल काम करना पड़ता है। सही बोल रहे हो तुम। कोई रास्ता तो होगा, जरा सोच के देखो। दूसरा रास्ता मतलब? हाँ, राउडी इंस्पेक्टर की तरह खिलाड़ी बनकर किसी पार्टी के प्रमुख आदमी को दबोचकर साले को तोड़कर या उसके काम को रोक दो सर। ऑटोमेटिक ट्रांसफर हो जाएगा सर। तुम्हारी बात तो एकदम ठीक है, लेकिन अभी के अभी वो आदमी कहाँ मिलेगा? तेरी इतनी हिम्मत मुझे अंदर जाने से रोकता है? आपको बोला ना आप अंदर नहीं जा सकते। क्यों नहीं जा सकता मैं? तुम्हारा ऐसा ही समझता है क्या? सुबह से किसी भी लड़की ने ब्रेकफास्ट नहीं किया, पता है? लड़कियों को इस तरह से पुलिस स्टेशन में खड़ा करता है कोई? स्टूपिड, बुलाओ उसको। क्या परेशानी उसे? हाँ ठीक है, मैं देख लूंगा उसे। रैगिंग केस है सर। कमीना कहीं का, लड़कियों को देखते ही शुरू हो जाता है। रैगिंग करने वाली छोरियां हैं सर। ये तो अच्छी लग रही है यार। What is this? लेकिन अप्सरा के साथ ये खजूर क्या कर रहा है? तुम चिंता मत करो, मैं हूँ ना, मैं संभाल लूंगा। ये कौन है जो दबंगई दिखा रहा है? ये बड़ी पार्टी का प्रमुख व्यक्ति है सर। फिर तो देर काहे को, फौरन अंदर बुलाइए। गावस्कर बुला रहे हैं। बुलाने दो, वेट करेंगे। अरे, नो प्रॉब्लम, प्लीज। आई विल। हेलो साहब, आपको अंदर बुला रहे हैं। क्यों बुला रहे हैं? आपको दिखाई नहीं देता क्या? लड़कियों को सुबह से पुलिस स्टेशन के बाहर खड़ा रखा है, अब बुलाना चल हट। सुनो मेघा, यू जस्ट वेट, 5 मिनट में आता हूँ मैं। आ रहा हूँ। कौन है जो मुझसे पंगा लेना चाहता है? कौन है वो? एनी प्रॉब्लम? गावस्कर ठीक से बोलो, नहीं तो केस हो जाएगा। केस होगा? हम पे केस कौन करेगा? ये सब अपने लोग हैं। चुप रहो तुम। तो मैं 5 मिनट वेट करने को बोला, सिर्फ 5 मिनट वेट करो यहाँ पे। ओके। एक्सक्यूज मी सर। बोलो। मेरा फ्रेंड गावस्कर 5 मिनट बोल के गया, लेकिन 2 घंटे हो गए, अभी तक नहीं आया। आ जाएगा, थोड़ा टाइम लगेगा, वेट करो। सुनो, क्या हुआ? साहब ने उसके कपड़े उतार कर धो डाला? क्या होगा? ये क्या है बे? इसको भी नहीं जानते आप? ये विक्स इनहेलर सर। मैं जानता हूँ ये विक्स इनहेलर है, लेकिन तेरे पास किस लिए? क्या है ना कि फ्रेंड्स के बीच में स्टाइल मारता था ना, इसलिए अपने पास रखा। अच्छा, सर, क्या हुआ? अभी अभी पता चला है, बाहर जो वो 3 छोरियां हैं उनमें से एक को छोड़ना पड़ेगा। मेगा। क्या वो तुम्हारी रिश्तेदार है? नहीं सर, फिर? वो एक एसपी की बेटी है सर। कमाल है, सब एक साथ ही मिल रहे हैं। एक काम करो, उन दोनों को छोड़कर उस लड़की को अंदर भेज दो। लेकिन इस खजूर का क्या करना है सर? इसे अंदर डाल दो। लॉकअप से मुझे डर लगता है। चल उठ यहाँ से, चल। सर लॉकअप में एसी लगा है ना? हाँ, अभी तेरे लिए एसी लगवाता हूँ, चल। मैं स्टीम बाथ लेके आता हूँ। हाँ चल, अभी तुझे देता हूँ स्टीम बाथ अंदर, चल। क्या करते हो? लगती है ना। तुम्हारे पापा क्या काम करते हैं? पोस्टमैन सर। पोस्ट ऑफिस तो वैसे भी बंद हो गए हैं, खाली ही बैठे होंगे। कॉल करो उन्हें। सर लेकिन कुछ सर नहीं होगा, फोन करो। प्लीज सर। ठीक है, नंबर बोलो। 9848012345। अरे इसने तो उसे मेरा ही नंबर दे दिया। कमाल है, तुमने 9848123445 बताया, लेकिन मुझे सुनाई दिया 08812222114। सर प्लीज सर कॉल मत कीजिए, प्लीज सर प्लीज। हेलो, आपकी बेटी राजनगर पुलिस स्टेशन में एक रैगिंग केस में लाई गई है, आकर उसे ले जाओ। तुम कौन हो? राणा प्रताप जय सिंह। बोला था ना, मेरा नाम बार बार सुनने में मिलेगा। फॉर्मेलिटीज अगर बाकी हैं तो कर लो, इन्हें लेकर जाना है। मैं लड़कियों पर कभी केस नहीं बनाता, इसमें भी इसके बाप की तरह घमंड ज्यादा है।
ले जाओ इसे। ओके इंस्पेक्टर, थैंक यू। थैंक यू सर। राउडी फेलो। सुनो इंस्पेक्टर, मेरा लॉयर आ गया है, बाहर निकालो मुझे। मुंह बंद रख गवाह। गवाह नहीं सर, मेरा नाम गावस्कर है। इसको रोको, बार बार गलत जगह पे मार रहा है। आई! ए, मैं तुझसे एक बात पूछूं? तो ठीक से मुझे जानता नहीं। तेरे जैसे को मैं अच्छी तरह जानता हूं, तू मुझे नहीं जानता। आई! मैं बहुत ही खतरनाक और जालिम आदमी हूँ। बस करो, अरे बस करो, बर्दाश्त नहीं होता। मैं अभी अभी तुम्हारा दूसरी जगह ट्रांसफर करवा दूंगा। रुको, ये मेरी बात समझ गया है, छोड़ दो इसे। सर नमस्ते सर। क्या हुआ इसे? पंचर हो गई सर। आप मैं नया एसआई हूँ। सर कितनी देर से खड़े हो यहाँ? 10-15 मिनट हो गए सर। अच्छा, रास्ते पर ऑटो नहीं आते? आते हैं सर, लेकिन रुकते नहीं हैं। क्यों नहीं रुकते? हम लोग पैसा नहीं देते हैं ना सर। किसी से लिफ्ट ले लो। वो भी नहीं रुकते सर। क्यों? हम कहीं उनका लाइसेंस ना पूछ लें। गुड, चलो मेरे लिए भी नई जगह है। सर वैसे तुम वहाँ कहाँ से रहे हो? अपना एरिया हैदराबाद की सीमा में आता है सर, लेकिन कभी कभी गुल्लेरू एरिया तक राउंड पर जाना पड़ता है। ये जगह तो अच्छी है ना? बहुत अच्छी है सर। हुड़ दबंग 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 हुड़ दबंग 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 हुड़ दबंग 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 दबंग। ये एम्बुलेंस यहाँ किस लिए है? ये सत्तू बाबू है, शहर का वन ऑफ द वर्स्ट फेलो सर। ये यहाँ है तो कुछ ना कुछ गड़बड़ है सर। बॉयज, सुन बे, हम तेरा राउंड अप कर रहे थे। ये मेरे लोग हैं। सुबह से ही हम लोग यहां तेरा इंतजार कर रहे थे। ए सुन रहे छोटे? हाँ भैया। तू मेरे भाई को पुलिस स्टेशन में सोना बात दे रहा था ना? मैं तुझे बताता हूं सोना बात कैसा होता है। बॉयज गो। सोना बात कराने वाले मर्द, गवाह कौन है, गावस्कर कौन है, आज सब पता चलेगा तुझे बेटा। सत्तू भाई, चाय लेकर आऊं क्या? 5 मिनट में चाय यहाँ होनी चाहिए, जा। हाँ जी। डाउट मत कर पुलिस वाले, तेरा बैड टाइम है, वेरी बैड टाइम। एलेक्स। यस बॉस। सॉरी बॉस, लेट बाय 10 मिनट्स। भैया, ये पीछे से हाथी का बच्चा कहाँ से आ गया? ये हाथी का बच्चा नहीं है, रोड पर चलने वाला रोड रोलर है। करेक्ट बोला। बोलिए बॉस। इन दोनों को छोड़कर बाकी सबको क्लियर कर दो। ये इस तरह गोल गोल उंगली क्यों घुमा रहा है? लगता है उसका हाथ कांपने लगा भैया। बॉयज, भैया, ये सब क्या हो रहा है? तुझ में इंसानियत नाम की चीज नहीं है क्या? भाई चाय। ये चाय पीने का टाइम नहीं है।
गर्मा गर्म अदरक वाली चाय है, 5 मिनट में लेकर आया हूँ। चाय पीजिए भैया। अब तू क्या करेगा? मॉर्निंग शो का टाइम हो गया है, अब आप परमिशन देंगे तो जाकर बुकिंग शुरू करूंगा। ठीक है, जा। चलता हूँ जल्दी से भैया। खिसक लो यहाँ से। गवा। फंस गया, आपने बुलाया। ये सारी प्लानिंग तेरी थी ना? मेरे बाप की कसम सर, इसमें मेरा कोई लेना देना नहीं है। मेरा भैया बोला अच्छी फाइट दिखाऊंगा इसलिए यहाँ लेकर आया। तो फिर यहाँ क्या कर रहा है? वो आपका ट्रांसफर करवाया था ना, इसलिए आपसे मिलने चला आया। हिलना बंद करो, ढंग से खड़े होकर बात कर, समझा? अगर दोबारा ये कॉलर ऊपर दिखा तो, नहीं दिखेगा। और टी शर्ट इन की तो नहीं करूंगा जी। एनकाउंटर करके मार डालूंगा। टी शर्ट इनकी तो मार डालोगे। समझ गया जी, आराम से बात करना है। जा। भाग यहाँ से, दोबारा देखा तो मार दूंगा। नाम राणा प्रताप जयसिंह। तुम्हारे एसपी से मेरी पटती नहीं। स्टेशन में कितने दिन रहूंगा मैं नहीं जानता। मेरे बारे में जानने लायक कुछ नहीं है। सॉरी टू डिस्टर्ब यू सर, वैसे आपको इस पुलिस स्टेशन के बारे में जानने लायक बहुत कुछ है। इस स्टेशन को वास्तु के हिसाब से बनाया गया है। आप देख लेंगे तो हमें अच्छा लगेगा सर। आइए सर। और ये है हम सबको रिलैक्स होने के लिए। आप समझ गए होंगे सर, रेस्ट रूम। ये आपको जरूर पसंद आएगा सर। ये रूम सर सबके लिए शुभ रहे इसलिए उत्तरमुखी है। वास्तु दमदार है सर। धूल अभी साफ करवा देता हूँ सर। ये यहाँ सबके लिए इंडियन स्टाइल बाथरूम है सर। फिनाइल से धुलवा दूंगा सर। ठीक है। ये खाली जगह है सर, नॉर्मली यहाँ कोई नहीं आता है। अगर अलेक्स यहाँ खड़े हो जाए तो भर जाएगी। यस बॉस। ये स्टेशन ऐसा क्यों है? वो क्या है, 1870 में सारे पुलिस स्टेशन ऐसे ही बने थे ना सर। ये पुलिस स्टेशन का म्यूजियम ज्यादा लग रहा है। एलेक्स, यस बॉस। अर्जेंटली डायग्नोसिस लगवाओ और एलईडी टीवी लगवाओ। सरकारी काम यहाँ पर 24 आवर्स चलेगा। सो डेकोरेशन के लिए बाहर कुछ इंतजाम करो। अपने अमेंडमेंट कॉप्स फिल्म की तरह कैदियों के लिए लॉकअप बनवाओ। मैं इंट्रोगेट करूँ तो रूम फ्रेशनर होना चाहिए, कोई बात करे तो माउथ फ्रेशनर होना चाहिए। एलेक्स, ये सब करने के लिए कितने दिन लगेंगे? गिव मी 15 days बॉस। तो फिर 15 दिन पुलिस स्टेशन बंद रखो। सर ओके बॉस। पुलिस स्टेशन कैसे बंद होगा सर? तो फिर मोबाइल कोर्ट की तरह मोबाइल पुलिस स्टेशन का इंतजाम करो। लेकिन कैदियों को क्या करेंगे सर? उन्हें भी अपने साथ रखेंगे, फ्रेश एयर में रिलैक्स फील करेंगे। Fresh air? मेरी निगरानी में देखना पुलिस स्टेशन कैसे फलता फूलता है। Oh God. ये सर। तो अपनी वाली है। मैं देख लेता हूँ सर। ए क्लियर करो, सब क्लियर करो। ए क्या देख रहे हो? Oh no. बाप रे, ये यहाँ कैसे आया? Should I solve बॉस? एलेक्स, रिलैक्स। ओके बॉस। मेरी तरफ नहीं आए, मेरी तरफ नहीं आए, मेरी तरफ नहीं आए। सुनो, ये तो मेरी तरफ ही आ रहा है। मैं जहां जाता हूं तुम वहीं आ जाती हो। फॉलो कर रही हो या लाइन मार रही हो? चीची, मतलब मैं लाइन मारने लायक नहीं हूँ? ऐसा नहीं है सर। मेरा चीची फॉलो नहीं करने के लिए था मतलब सर। लाइन मारूं तो कोई प्रॉब्लम नहीं है? कभी आप ऐसा बोलते हो, कभी वैसा बोलते हो। मैं क्या जवाब दूं सर? कितने एक्सीडेंट कर चुकी हो? लाइफ का फर्स्ट एक्सीडेंट है सर। आई एम ऑल्सो फीलिंग वेरी बैड सर। मतलब अब 3-4 को टपका कर ही ड्राइविंग सीखनी है तुम्हें? अब मैं क्या करूं सर? अब अगर दोबारा तुमने कोई गलती की ना तो टांगे तोड़ दूंगा, समझ गई? अब दोबारा ऐसी गलती नहीं करूंगी सर। जाओ। चल हट। कॉफी। अरे बाप रे, लगता है इसे देखने आए हैं। अभी उंगली करता हूँ। लड़की बहुत सुंदर है ना जी? गुड मॉर्निंग सर।
ये यहाँ क्यों आया है? ये पुलिस वाला तो पागल है। गुड न्यूज सर, आपकी बेटी पर से ड्रंक एंड ड्राइव केस और ट्रिपल राइडिंग केस और रैगिंग केस भी हटा दिए गए हैं। मम्मी, इस पर मर्डर और रेप के अलावा सारे केस लगे हैं। परेशान मत हो बेटा, हम सब देख लेंगे। यहाँ क्यों आए हो? सीआई ने मिलने को कहा। तुम्हें यहाँ नहीं, मीटिंग में आना था। ओके। Rana, give me a bloody damn explanation. Why did you not send your man for protection? ये और इसके इंग्लिश। इट्स मी। जैसे महात्मा गांधी ने कहा था, राष्ट्रभाषा हिंदी में बात कर सकते हैं। Don't try to expert, huh? ओके सर, यहाँ के लोगों की संख्या 3 लाख है सर, और पुलिस स्टेशन के कांस्टेबल की संख्या 30 है सर। मतलब उसके हिसाब से 10,000 लोगों की देखभाल एक कांस्टेबल करता है सर। मिनिस्टर साहब और कार्यकर्ता सब मिलाकर सब 300 से कम ही लोग थे सर। तो फिर मैं एक से कम कैसे भेज सकता था, इसलिए सर एक को ही भेजा सर। सर आई हैव वन मोर डाउट सर, सिर्फ आपके लिए आपके घर में पूरे 20 कांस्टेबल रहते हैं, इसकी क्या जरूरत है? एक खाना बनाने वाला, एक टेलीफोन ऑपरेटर, एक ड्राइवर, 4-5 होम गार्ड। मैं क्या कह रहा हूं, आप समझ रहे हैं ना? Meeting suspended. ओए राणा, बाहर आ। मार डालूंगी आज तुझे। बाहर आ। अरे सुनो सुनो सुनो, पत्थर मत फेंको। बाहर निकालो। बाप को कुछ बोला तो ये चली आई। ए, इधर आ। क्या हुआ? सब खत्म हो गया सर, सब खत्म हो गया। आपकी वजह से मेरी शादी कैंसिल हो गई। उसे इम्प्रेस करने के लिए साड़ी पहनी थी मैंने सर, फेसबुक पे फोटो अपलोड किया। सिविल सिलेक्ट एड सर, सिविल सिलेक्ट। इस बार मैंने सोचा था कि मेरी लाइफ सेटल हो जाएगी सर, पर कुछ नहीं हुआ, सब खत्म हो गया। ऑन ड्यूटी पुलिस ऑफिसर को तुमने मारा, उनकी हत्या करने की कोशिश की। तुम पर गुंडागर्दी का केस बनता है। इतना छोटा पत्थर मारने से कोई मरता है क्या सर? मुझे क्या पता, मुझे कैसे पता? मैंने किसी को मार कर नहीं देखा है। अब मुझे क्या करना होगा सर? रोज अटेंडेंस देनी होगी यहाँ पर। तुम घर से कॉलेज जाओ या कॉलेज से घर आओ या फिर कहीं भी जाओ, फोन करके बताओगी कि कहाँ हो, नहीं तो तुम्हारे बाप की। आपको मेरा नंबर चाहिए तो डायरेक्ट मांग लीजिए सर। तुम कुछ भी समझो, जाओ जाओ। पूरी बाप पर गई है।